हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आप सभी को लेकर आई मैं अदरक के पाक की रेसिपी। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरी वीडियो आपका सबसे पहले पहुंच जाए। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी रेसिपी, बिल्कुल सर्दियों की बहुत जबरदस्त एक रेसिपी है। ये हम बनाने वाले हैं अदरक पाक। तो अदरक पाक बनाने के लिए देखिए, मैंने ये आधा किलो मैंने अदरक ले ली है। इसमें मैंने 500 ग्राम मैंने अदरक ली है, आप देख सकते हैं। इसको मैंने पहले धुल लिया और इसके मैंने छिक्कल छुटा दिए हैं। इसको आप सर्दियों भर 1 चम्मच आप सुबह शाम रोज डेली में आप खाएंगे तो ये बहुत हेल्दी भी होगा और बहुत ताकतवर होगा। इसको आप जरूर बनाइएगा और बिल्कुल एकदम आपके लिए बिल्कुल सर्दी नहीं लगेगी। इसी तरीके से आप अदरक पाक जरूर बनाइएगा। अब इसको मैंने अदरक को छील लिया है और छील कर मैंने इसको धुल लिया है। अब इसको हम छोटा छोटा पीस में इसको हम कट कर लेंगे। देखिए, मैंने सारी कट करके रख ली है, आप देख सकते हैं। इसको भी हम इसी में डाल देंगे, ये छोटी छोटी है। अब इसको हम हटाकर अलग रख देते हैं, इसको हम बाद में पीसेंगे। पहले मिक्सी में जार में डाल के मैं और चीज में दिखाती हूँ, वो पीस लेती। देखिए, यहाँ पर मैंने ले लिया है ये गरम मसाला, ये साबित गरम मसाला लिया है। थोड़ा सा मैंने गरम मसाला ले लिया है, एक मैंने पीपर ले ली है और एक मैंने ये जायफल था तो मैंने आधा जायफल इसको मैंने तोड़ लिया था। 4-5 मैंने ये हरी इलायची ले ली है। इसको मिक्सी में जार में डाल के इसको हम पीस लेंगे। इसको पहले पीस लेंगे, उसके बाद में इसको हम निकाल लेंगे। फिर इसी जार में डाल के हम अदरक को पीस लेंगे। पहले इसको हम पीस लेते हैं गरम मसाले के लिए। देखिए, गरम मसाले को सारी चीजों को मैंने पीस लिया था मिक्सी के जार में डाल के, इसको मैंने कटोरी में निकाल लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं जो अदरक थी उसको भी मैंने पीस लिया है। इस तरीके का मैंने पीसा है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल एकदम परफेक्ट पीसी है। अब यहाँ पर देखिए, इसको हटाकर अलग रख देती हूँ मैं। यहाँ पर मैंने ले लिया, ये देख सकते हैं, ये 700 ग्राम मैंने खोआ लिया है। इसको मैंने फ्रीजर से अभी निकाला है, फ्रीज से। इसको मैं चाकू से थोड़ा थोड़ा कट कर लेंगे, जिससे ये कढ़ाई में डालने में दिक्कत नहीं होगी। इसको आप छोटा छोटा पीस में कट कर लेना है, इस तरीके का। देखिए, मैंने इस तरीके का कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। कोई सा भी खोया ले लीजिएगा, या मसाले का खोया ले लीजिएगा या फिर बिना मसाले का ले लीजिएगा। अब इसको हम हटाकर अलग रखते हैं। ये 700 ग्राम मैंने चीनी ले ली है। ये आपको नाप बहुत जरूरी है, आपके लिए देखना है। ये मैंने 700 ग्राम चीनी ली है। यहाँ पर मैंने ले लिए थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट ले लिए हैं। अगर आपके लिए पसंद है तो आप डालिएगा, नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब गैस पे हम चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। अब यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी, 2 चम्मच देसी घी इसमें मैंने डाल दिया है। इसमें हमने जो ड्राई फ्रूट ले लिए थे उसको मैं इसी में रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट कर लेते हैं जब ड्राई फ्रूट को, तो ये बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। इस हिसाब से हम कुछ ड्राई फ्रूट भी खा सकते हैं, कुछ बच्चों को भी खिला सकते हैं। ऐसा नहीं है ये अदरक पाक को लिए ये बड़े लोग खाएं, इसको आप बच्चों को तो जरूर दीजिएगा। ये बहुत फायदेमंद है सर्दियों में और इससे आप बहुत ही आपको ताकत भर है। इसको आप हल्का हल्का रोस्ट करिए मेवा के लिए। जब खाइएगा इसको थोड़ा सा ले लीजिए, 2 चम्मच, और इसको आप गरम करके इसको आप खाइएगा। इससे बिल्कुल एकदम आपके लिए सर्दी बिल्कुल सताएगी नहीं। देखिए, ये मेवा अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। अब इसको हम एक थाली में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने ले लिया था
250 ग्राम देसी घी, उसको भी इसमें गरम कर लेंगे। ये देसी घी से अदरक पाक बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप इसी तरीके से बनाइएगा। घी को अच्छी तरीके से हम गरम कर लेंगे पहले। अब यहाँ पर हम डाल देंगे जो मैंने अदरक को पीस लिया था, उसको इसी में ट्रांसफर कर देंगे। अब इसको मुझे अच्छी तरीके से अदरक को भूनना है। देखिए सारी मैंने अदरक इसी में डाल दी है, आप देख सकते हैं। अब इसको हम चला देंगे। देखिए अभी अदरक चल रही है, तो आप इस तरीके से अदरक पाक जरूर बनाइएगा घर में। एक बार इस तरीके से आपने बना लिया तो आप बहुत इसको आपको अच्छी तरीके से चलाते रहना है। जो अदरक में कच्चापन है बिल्कुल एकदम इसका निकल जाए। बिल्कुल एकदम गैस का तेज गैस नहीं करेंगे। ये अच्छी तरीके से जो अदरक है वो पक जाए। अदरक बिल्कुल एकदम घी छोड़ देगी और इसमें महक आने लगेगी। जितनी अदरक ये पक जाएगी तो उतनी ये इसमें मिर्चपन नहीं लगेगी। इसको आप चलाते रहें और इस तरीके से भूनते रहें जब तक ये हल्की हल्की ब्राउन नहीं हो जाती है, इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है, तब तक आपको इसको भूनना है। अदरक ने बिल्कुल एकदम जो घी था वो बिल्कुल एकदम छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं। ये किचन बिल्कुल एकदम इस तरीके से हमारी महकने लगी है इसको भूनते भूनते। अब यहाँ पर जो मैंने गरम मसाला पीस के रख लिया था, जो गरम, उसको मैं इसी में डाल देंगे। इसको भी मुझे अच्छी तरीके से भूनना है। ये अच्छी तरीके से भुन जाएंगे तो बहुत ही है अदरक पाक हमारा बहुत अच्छा बनेगा। इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत ही आपको पसंद आएगा। इसको चलाते चलाते इस तरीके से भूनेंगे अच्छी तरीके से। अगर ये आप अदरक को भूनने में कुछ कंजूसी कर देंगे तो ये क्या होगा, जो आप इसको खाएंगे तो ये गले में थोड़ी सी चटपटी चटपटी ये लगेगी। अगर थोड़ा मीठा कम खाते हैं तो आप इसको कम मीठा डालिएगा। अगर थोड़ा सा कम मीठा डालेंगे तो ये थोड़ा सा चटपटा लगेगा। ये देखिए अच्छी तरीके से भुन चुका है, आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे जो हमने खोआ करके रख लिया था, उसको इसी में डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल एकदम लो कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से पहले इसको हम फोड़ेंगे, इसी में मिक्स करेंगे। यहाँ पर ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसको आपको कम गैस पे एक बार बना लीजिएगा। इसको आप महीना भर आराम से इसको आप स्टोर करके आप आराम से इसको खाइएगा। अब यहाँ पर हम डाल देंगे जो भी हमने चीनी रख ली थी उसको। ये 700 ग्राम मैंने चीनी ली है और 700 ग्राम मैंने खोआ लिया है। और नाप से बताएं तो ये मैंने 500 ग्राम मैंने अदरक ले ली थी। अब इसको मैं अच्छी तरीके से पहले इसको हम मिक्स करेंगे। बहुत ही बढ़िया करके आपको मिक्स करना है। जो भी चीनी है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। ये खोआ है तो ये फ्रीज में से मैंने निकाला था, तो
तो ये अभी फूटने में थोड़ा सा दिक्कत करेगा, थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो ये बिल्कुल एकदम सॉफ्ट वजह से ये फूट जाएगा। इसको इस तरीके से बिल्कुल एकदम इसी तरीके से बनाइएगा, बिल्कुल एकदम कोई भी इसको आपको कमी नहीं आएगी, बिल्कुल एकदम परफेक्ट बनेगा। देखिए आपके लिए बिल्कुल एकदम नहीं लग रहा होगा कहाँ पर अदरक है, कहाँ पर ये जो भी हमने खोआ देखी बिल्कुल एकदम खोआ खोआ दिख रहा है, आप देख सकते हैं। ये बिल्कुल एकदम जब मिक्स हो जाएगा तब अच्छी तरीके से तो बिल्कुल एकदम एक दूसरे में मैट हो जाएगा। आपको इसी तरीके से बिल्कुल एकदम कम गैस पे फ्राई करना है, कम गैस पे इसको मैश करना है, तेज गैस पे नहीं करें। देखिए बिल्कुल एकदम जो भी हमने घी डाला था ना तो बिल्कुल एकदम ऊपर आने लगा है, आप देख सकते हैं। यही एक पहचान होती है जो अदरक पाक बनाने की। अगर ये परफेक्ट बनेगा तो बिल्कुल एकदम ये जो भी घी है बिल्कुल एकदम जो अदरक आप भूनते हैं तो बिल्कुल एकदम अदरक जो पानी वो छोड़ देगी बिल्कुल एकदम घी के लिए। अगर आपके सिर में दर्द रहता है तो आप इसमें क्या करिएगा, जो पसारी लोग होते हैं तो वहां से आप जो मूड लाइएगा, जो वो लकड़ी जैसा होता है मूड टाइप का, उसको आप पीस कर और इसको आप डालिएगा। इससे बिल्कुल एकदम आपके सर में दर्द नहीं होगा। मैं इसके लिए अपने हस्बैंड के लिए बिल्कुल एकदम ड्यूटी पे जाते हैं, वो सुबह में लिए सुबह के लिए निकलते हैं तो उनके लिए ठंड लगती है, तो मैंने सोचा चलो आपके लिए अदरक पाक बनाते हैं, तो इसलिए इससे बिल्कुल एकदम आपके लिए नहीं, आपके लिए ठंड सताएगी। तो इसको आप बच्चे को भी खिला सकते हैं, बड़ों को भी खिला सकता है, ऐसा नहीं है कि आप बड़े को भी आप खिलाएं बच्चों को नहीं खिलाएं। आप इसको 1 चम्मच बच्चों को जरूर दीजिएगा, इससे बच्चे कुछ हेल्दी भी खा सकते हैं, कुछ ताकतवर भी खा सकते हैं। और इसको आप जब दीजिएगा 1 चम्मच तो इसको आप थोड़ा सा गर्म कर लीजिएगा, 2 चम्मच फ्राई पैन में डालिएगा और थोड़ा सा गर्म करिएगा, तभी आप इसको आप दीजिएगा। 1 गिलास दूध के साथ दे दीजिएगा, बहुत ही आप इसको इस तरीके से आपने 1 महीना भर इसको आपने खिला दिया तो इसको बहुत शरीर में ये लगेगा और बिल्कुल एकदम सर्दी का तो बिल्कुल एकदम नाम ही नहीं आएगा आपके पास। देखिए अच्छी तरीके से मैट हो चुका है, आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम कम गैस पे मैंने इसको मैट किया है। गैस का फ्लेम थोड़ा सा करेंगे तेज, ज्यादा नहीं करेंगे तेज। जो भी मैंने मेवा कट करके रख ली थी उसको भी इसी में ट्रांसफर कर देंगे, रोस्ट कर ली थी फिर इसको मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है। देखिए बिल्कुल एकदम सारी चीजें इसमें गरम गरम है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट बना है। अगर आप चाहें तो इसको आप चीनी नहीं बनाइए चीनी में, और इसको आप गुड़ में बना लीजिएगा, गुड़ से इतना स्वाद नहीं आएगा। अगर आप पसंद करते हैं तो आप बना लीजिएगा। इसको आप कम गैस पे इसको हम चलाते रहेंगे बिल्कुल एकदम इस तरीके से, छोड़ेंगे नहीं इसको, आप चलाते रहें, यहीं पर आपको मेहनत करनी है थोड़ी सी। आपको अदरक भूनने में बिल्कुल एकदम कंजूसी नहीं करनी है, अदरक को अच्छी तरीके से कम गैस पे भूनना है आपके लिए। देखिए इसको आपको इस तरीके से चलाते रहना है, बिल्कुल एकदम कम गैस पे इसको आपको चलाते रहना है। जितना आप चला लेंगे तो उतना ही इसको आप स्टोर करके और रखकर इसको आप खा सकते हैं। इसको आपको इस तरीके से चलाते रहना है, बहुत अच्छी तरीके से इसको आप भूनेंगे। बिल्कुल एकदम कम गैस का फ्लेम बिल्कुल एकदम कम रखना है।
वीडियो अगर मेरी अच्छी लगती तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर लीजिए। देखिए इसको आपको इस तरीके से चलाते रहना है। देखिए पहले कौन सा कलर का था और आप देखिए आप कुछ अलग कलर हो गया है, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो जाता है। इसको आपको चलाते रहना है, यहाँ पर इस तरीके से आप चलाते रहें इसको। जितना इसको चला लेंगे उतना ही जो कढ़ाई में नीचे से ये लगेगा नहीं। जो भी कढ़ाई आपको लेना है वो भी भारी तरह की लेना है, ज्यादा हल्की तरह की नहीं लेना है। ये रख देंगे उठाकर तो ये और गाढ़ा हो जाएगा। देखिए बिल्कुल एकदम आपके लिए घी नहीं दिख गया होगा कहीं पर, बिल्कुल एकदम मिक्स हो गया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम परफेक्ट घी पड़ा हुआ है, नहीं ज्यादा नहीं कम। इसको इस तरीके का मैं इसमें बना रही हूँ, इसी तरीके से बनाइएगा फटाफट। इसको आप सर्दियों में बनाइएगा और इसको आप खाइएगा, बिल्कुल एकदम सर्दियों को दूर भगाइएगा। देखिए अदरक पाक बन के बिल्कुल एकदम हमारा रेडी हो चुका है। गैस का फ्लेम कर देंगे यहाँ पर हम बंद। देखिए ये रेसिपी बनके बिल्कुल एकदम हमारी रेडी हो चुकी है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय।